तो दोस्तों अभी मैं पहुंच चुका हूं अपनी कैंपिंग लोकेशन पे। आज की जो कैंपिंग रहने वाली है वो कुछ इस तरह की लोकेशन पे रहने वाली है और काफ़ी बढ़िया हवा चल रही है, एकदम मज़ा आ रहा है। तो अभी जो है मैं टेंट को पिच करता हूँ पहले। तो गाइस अभी मैं डालता हूँ टेंट के अंदर सामान डालता हूँ, तो ताकि टेंट में जो है वेट रहेगा तो थोड़ा सा जो है टेंट स्टेबल रहेगा। तो काफ़ी ज़्यादा हवा और काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो रही है। तो सबसे पहली बात तो मैंने टेंट बड़े मुश्किल से लगाया। स्ट्रीम विंड है तो इसमें काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है अकेले टेंट लगाना। तो अभी मैं डालता हूँ इसमें सामान। तो गाइस देख सकते हो कितनी ज़्यादा हवा है। एक बार आप टेंट में देखो, ये देख रहे हो कितनी ज़्यादा हवा है। बैग बाहर का व्यू चेक करो गाइस, लुक क्या ज़बरदस्त है।
ऑलराइट दोस्तों, तो अभी अपना टेंट हो चुका है एकदम सेटअप। तो दोस्तों अभी मैं जलाता हूँ आग और आज बनाएंगे हम चाय। तो काफ़ी समय के बाद मैं जो है आज चाय पीने वाला हूँ कैंपिंग में, तो काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला। चलिए अभी हम जलाते हैं आग। तो दोस्तों अभी मैं जो है इकट्ठी कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आग जलाएंगे हम, और ये नीचे आगे लकड़ियाँ, और ये यहाँ पे भी कुछ लकड़ियाँ। तो लकड़ियों की कमी यहाँ पे नहीं है। तो चलिए अभी मैं जलाता हूँ आग। तो हवा बहुत ज़्यादा है, तो लेट्स सी। चलिए देखते हैं कि कितना ज़्यादा टाइम लगने वाला है आज हमें आग जलाने में, क्योंकि हवा तो इसकी वजह से जो है काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होने वाली है आग जलाने में। हाथ जल गया दोस्तों। ला ला मेरा दिल कहीं दूर पहाड़ों में खो गया, उससे मिले। तो दोस्तों अभी हम डालेंगे इसमें चाय पत्ती। तो ये आ गया नमक, थोड़ा सा स्वाद अनुसार। ओ भाई साहब, चाय मैंने पी ली है। तो अभी मैं करता हूँ कुकिंग अपनी शुरू। तो आज मैं बनाने वाला हूँ पास्ता। तो अभी मैं जो है पास्ता को पानी में भिगोने डाल लूँगा, और उतने में जो है मैं जो भी चॉपिंग वगैरह रहेगी वो मैं कर दूँगा, और तब तक जो है पास्ता भी एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। तो चलिए हाथ से
तो गाइस अभी मैं प्याज काट लेता हूँ। तो दोस्तों अभी जो है हमारी चॉपिंग वगैरह हो चुकी है कंप्लीट। तो देख सकते हो वो सामने वाले पहाड़ों पे एकदम बादल छा रखे हैं, कुछ भी दिखाई नहीं पड़ रहा है। ये हमारा पास्ता रहेगा, इसको जो है हम इसमें डाल देंगे और अपनी कुकिंग वगैरह शुरू करेंगे। सबसे पहले हम इसमें पानी निकाल लेते हैं। कितने ज़्यादा सॉफ्ट हो रखे हैं अभी ये। आ गया सबसे पहले तेल। तो गैस अभी डाल लेते हैं इसमें लहसुन। थोड़ा सा जीरा, हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च, गरम मसाला और स्वाद अनुसार नमक। टमाटर। तो अब लगा लेते हैं इसको हम ढक्कन। कड़म। और ये आ गया पास्ता। ओ भाई साहब, तो पास्ता हो चुका है रेडी। तो चेक करो गाइस, क्या ही ज़बरदस्त है, दिख रहा है ना, यम्मी, एकदम यम्मी। तो अब रहा भी नहीं जा रहा है, तो काफ़ी ज़्यादा भूख भी लग चुकी है अभी। तो दोस्तों अभी मैं जो है खुद को सर्व कर लेता हूँ। तो कैसा लगा आपको? तो चलिए अभी मैं खाता हूँ।
आया है। जबरदस्त, लाजवाब गाइस, क्या दोस्तों, तो अभी हो चुका है लंच और अभी मैं आपको यहाँ से अपनी कैंपिंग लोकेशन चेक कराता हूँ किस तरह की है। साथ में चारों तरफ का चेक करा। दोस्तों जस्ट फील क्या हवा चल रही है भाई। सारे पैसे इसके ही है। देख सकते हो किस कदर हवा है। टेंट देख सकते हो एकदम क्या हाल हो रखा है टेंट का, ये देख सकते हो कितना ज़्यादा हवा है। हवा कितनी एक्सट्रीम हवा है, हवा का प्रेशर देख सकते हो भाई साहब। व्यू चेक, अनबिलीवेबल व्यू है यहाँ से। तो फाइनली गाइस अपनी पैकिंग हो चुकी है कंप्लीट। तो अभी हम चलते हैं घर को। तो गाइस होप करता हूँ आप लोगों को आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक शेयर कमेंट करके ज़रूर बताना। तो इसी के साथ आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वन। टिल देन कीप चिलिंग, कीप वाचिंग इरफान कैंपिंग व्लॉग। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।